नमस्कार। अपने पकवान में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी खट्टे मीठे कच्चे आम की चटनी। तो ये बहुत ही टेस्टी बनती है। इसे हम बनाकर हफ्ते भर के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कच्चा आम लिया है। इसे हमें धोकर और इसे छीलकर कद्दूकस कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे बारीक वाले कद्दूकस का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो मेरी तरह ही इस केरी को कद्दूकस करें या फिर इसे बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लें। केरी को अच्छी तरह से कद्दूकस करने के बाद इसकी अब हम चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए गैस के ऊपर हमने एक पैन रखा है और इसके अंदर डालेंगे लगभग 2 बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच राई और 1 चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे मेथी के बीज और 1 चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे सौंफ। सौंफ से इसके अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जब राई हमारी चटकने लगी और सौंफ का हल्का सा कलर चेंज होने लगे तब हम इसके अंदर एक बारीक कट किया हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक ही पकाना है। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसको 1 मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे। जब प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो प्याज हमारा यहाँ पे पक चुका है। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और 1 चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर नमक डालेंगे और 2 चम्मच हम इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच मैंने इसके अंदर काला नमक डाला है। आप चाहे तो सिंपल नमक डाल सकते हो, लेकिन काले नमक से इसके अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सभी मसालों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब हम इसके अंदर कद्दूकस की हुई केरी डाल देंगे। तो केरी को हम अच्छी तरह से मसालों के साथ इस तरह से मिलाते हुए इसे 1 मिनट तक अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर लगभग 2 चम्मच जितना ही पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी हमें इसके अंदर नहीं डालना है। इसके बाद हम इसको ढककर 1 मिनट तक इसी तरह से पकाएंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। 1 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे तो चटनी हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे मीठा। तो इसके लिए मैंने आधा कप इसके अंदर गुड़ डाला है और आधा ही कप मैंने इसके अंदर चीनी डाली है। आप चाहे तो इसके अंदर अकेली चीनी डालें या फिर गुड़ या चीनी को मिक्स करके डाल सकते हो। अब हम इस चीनी या गुड़ को अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लेते हैं। तो जब तक हमारी चीनी इसके अंदर मेल्ट नहीं हो जाती तब तक हम इसको इसी तरह से चलाते हुए पका लेंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद चीनी हमारी यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और चटनी भी हमारी तैयार हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो चटनी हमारी रेडी है। ये बड़ों के साथ साथ बच्चों को तो खूब पसंद आती है। तो आप इसे परांठा या रोटी के साथ खा सकते हो। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।